नमस्कार। दिल्ली कैंट स्थित करियप्पा परेड मैदान पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। आज इस ऐतिहासिक मैदान पर 74वें सेना दिवस की भव्य परेड का आयोजन हो रहा है। इस अवसर पर थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे द्वारा परेड का निरीक्षण किया जाएगा और भारतीय सेना की गौरवशाली परंपरा, तकनीकी दक्षता तथा उन्नत सैन्य क्षमता का प्रदर्शन होगा। साथ ही वीरता और अन्य अलंकरण भी प्रदान किए जाएंगे। ग्रीटिंग्स ऑन द ओकेजन ऑफ द 74th आर्मी डे। दिस इज अ डे ऑफ ग्रेट प्राइड एंड ऑनर फॉर एवरी मैन एंड वुमन इन यूनिफॉर्म। आजादी का अमृत महोत्सव मेक्स दिस आर्मी डे इवन मोर स्पेशल। As India celebrates 75 years of independence, the Indian Army is a powerful symbol of India's glorious past and her strong cultural, military and economic identity, which is defined by her rich syncretic traditions. The Army knows how to honor her brave hearts, and these are the awardees of the Sena Medal who have dedicated themselves with all their might in service of the nation. As India marches confidently towards the future, the Indian Army plays a vital role in this march. Today, the men who participate in this parade represent each and every soldier of the Indian Army, those who are posted all across the length and breadth of the country, in the toughest of conditions, in the remotest of posts. And the message for each army officer and jawan is this: no matter where you are, we honor and salute you. Parade sthal par agaman Air Chief Marshal V.R. Chaudhary Vayu Sena Pramukh ka, jinka vidhivat swagat Parade Commander Major General आलोक कक्कर द्वारा उनका आह्वान किया जाएगा। जनरल सलूट, सलामी, जस्ट। पंद्रह जनवरी 1949 वो ऐतिहासिक दिन था जब लेफ्टिनेंट जनरल के.एम. करियप्पा ने भारतीय सेना के प्रथम भारतीय अध्यक्ष का कार्यभार ग्रहण किया था। उसी पावन अवसर की याद में हर वर्ष सेना दिवस मनाया जाता है। न केवल दिल्ली में ऐतिहासिक करियप्पा परेड मैदान पर इसका आगमन हो रहा है, बल्कि संपूर्ण देश में अलग अलग जगहों पर सेना दिवस पूरे उल्लास और उमंग के साथ मनाया जा रहा है। इस वर्ष हम अपनी आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं और ये विशेष अवसर है उन 75 वर्षों को पीछे मुड़कर देखने का, जहां भारतीय सेना ने पराक्रम, कर्तव्य परायणता, शौर्य और साहस के नवीनतम नए अध्याय पल प्रतिपल जोड़े हैं। A crisp morning here and a crisply turned out parade, the enthusiasm of the audience adding warmth to the morning. The parade grounds in readiness for their chief, General Manoj Mukund Naravane. The protocols of the pandemic are being strictly followed here, as you can see. Everyone has been advised to maintain social distancing and to wear a mask, and sanitizers have been provided all around the grounds. The Army Day is a day to salute the valiant soldiers who have sacrificed their lives to protect our country and to celebrate the valor and sheer dint of spirit of every single Indian soldier who fights regardless, living up to the motto, fight to win. Parade sthal par agaman Nausena Pramukh Admiral R. Hari Kumar ka.
Admiral R. Hari Kumar. Army Day is celebrated on the 15th of January every year, for it was on this day in 1948 that Lieutenant General K.M. Karyappa took over as the first Indian Commander-in-Chief of the great Indian Army. A great sense of pride in the country and its valiant soldiers binds the nation together, and that sense of pride shines on every face here, men, women and children. Today the Army rededicates itself to become a part of the war-winning team. A smartly turned out parade here. सेना दिवस जो प्रतीक है भारतीय सेना के स्वर्णिम इतिहास का, इतिहास जो गौरव गाथा है भारतीय सैनिकों के शौर्य की, स्वाभिमान की, त्याग और बलिदान की। क्योंकि त्याग न होता यदि जीवन में, जीवन में उल्लास न होता, मानव मानव ही रह जाता, मानव का इतिहास न होता। ऊंचा मनोबल, अनुशासन, सदैव तत्पर, यही है खासियत भारतीय सेना की। और आज गौरवपूर्ण दिन उन सभी रणबांकुरों को याद करने का जिन्होंने देश की रक्षा के लिए अपना सर्वस्व योगदान दिया, अपने प्राणों की परवाह न करते हुए तिरंगे की रक्षा की, देश के स्वाभिमान की रक्षा की। क्रमबद्ध रूप से आगमन होता हुआ गणमान्य अतिथियों का करियप्पा परेड मैदान पर, परेड स्थल पर आगमन हो रहा है थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे का, जिनके द्वारा आज इस सजीली परेड का निरीक्षण किया जाएगा और वीरता और अन्य अलंकरण प्रदान किए जाएंगे। सोचता है हाँ मैं कर सकता हूँ, पर एक कमांडर का उठा हुआ हर कदम इस दृढ़ता के साथ आगे बढ़ रहा है। क्या हार में क्या जीत में किंचित नहीं है भीत में, संघर्ष पाकर जो मिला ये ही सही वो ही। निरीक्षण के लिए हाजिर है। As he boards the inspection vehicle, थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे, उनके साथ सजी धजी जीप पर परेड कमांडर मेजर जनरल आलोक कक्कड़ परेड के निरीक्षण के लिए प्रस्थान कर चुके हैं। कोरोना महामारी के तमाम प्रोटोकॉल्स का पालन किया जा रहा है इस सेना दिवस परेड में,
एनसीसी कैडेट्स आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं जो भविष्य की तस्वीर है भारतीय सेना की, उनके सामने से गुजरते हुए थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। A day of great pride for the NCC cadets who have come here from all across the country to participate in the Republic Day parade. Also present on the occasion are former chiefs, chiefs of the army staff, members of the media fraternity, defence and military attachés. Contingents are from various regiments of the Indian Army, each with different colours, different mottos and even different war cries, but there is a common denominator, a unifying force. That is the pledge, the nation first, always and every time. थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे द्वारा सेना दिवस परेड का विधिवत निरीक्षण, जिसकी ओर अग्रसर होते हुए थल सेना अध्यक्ष तन समर्पित, मन समर्पित और ये जीवन समर्पित। सबसे पहले जिप्सीज में परमवीर चक्र और अशोक चक्र विजेता और उनके साथ खेलों के मैदान पर देश का नाम रोशन करने वाले जाने माने खिलाड़ी The first contingent is the Akash Weapon System and Tiger Cat, commanded by Captain Ranjit Singh and Captain Abhay Singh, followed by Tarang Shakti and HT-16, commanded by Major Vivek Sehrawat and Captain Ganesh Nanavare, followed by the Sarvatra Bridge System and PMS, commanded by Lieutenant Dipanshu and Lieutenant Siddharth Sinha. Ashwarohi Dal, Major Mrityunjay Singh Chauhan ke netritv mein, sajile andaaz mein parade maidan par, Thal Sena Adhyaksh General Manoj Mukund Narvane, सेना दिवस परेड का निरीक्षण करते हुए ब्रिगेड ऑफ गार्ड्स नेतृत्व कैप्टन अंकित यादव द्वारा, उसके बाद बारी राजपूत रेजिमेंट की, कमान लेफ्टिनेंट वरुण प्रताप सिंह के हाथों में। असम रेजिमेंट का दस्ता कैप्टन गौरव राणा के नेतृत्व में, और अब बारी मास पाइप्स एंड ड्रम्स की, सुबेदार मेजर शिवरतन राजपूत रेजिमेंटल सेंटर और सुबेदार मेजर मलकीत सिंह लद्दाख स्काउट्स रेजिमेंटल सेंटर के नेतृत्व में। द मास्ड मिलिट्री बैंड्स आर लेड बाय मेजर सुबेदार मेजर सोमन सिंह ऑफ वन सिग्नल्स ट्रेनिंग सेंटर प्लेइंग द ट्यून ब्रह्मपुत्र, followed by the Jammu and Kashmir Light Infantry, commanded by Major Ritesh Tiwari, the marching contingent of the Army Ordnance Corps, led by Lieutenant Manisha Bora, the Maroon Berets of the Parachute Regiment, led by Major Vishesh Pamar. भारतीय सेना का मुख्य युद्धक हथियार सेंचुरियन और मुख्य बैटल टैंक अर्जुन कमांड कर रहे हैं कैप्टन राहुल शर्मा और लेफ्टिनेंट स्वप्निल। उसके पश्चात बारी इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल टोपाज और BMP-2 की, नेतृत्व मेजर रवि कुमार और लेफ्टिनेंट ऋषिकेश शारदा के हाथों में। और परेड के आखिर में 75x24 टोट गन और धनुष गन सिस्टम, नेतृत्व मेजर पी शंकर दत्त और लेफ्टिनेंट सत्यम मिश्रा द्वारा। क्या हार में क्या जीत में किंचित नहीं भयभीत में, संघर्ष पथ पर जो मिला ये भी सही वो भी सही, भारतीय सेना की गौरवशाली परंपरा का प्रदर्शन ऐतिहासिक करियप्पा परेड मैदान पर निरीक्षण, आकर्षक परेड का थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे द्वारा। The Indian Army is the second largest army in the world with a strength of 1.2 million personnel. It serves as a universal source of pride and inspiration for citizens from all across the country, from all hues and walks of life. In times of external danger
or when called upon to assist in areas of internal strife, the presence of the Indian Army inspires confidence and provides citizens with the unspoken assurance that the situation is under control and is in safe hands. And today, a very, very special day for the Indian Army as it celebrates its 74th Army Day and also for the nation, because we know we are safe as long as our men in uniform guard our borders. कुछ नशा देश की आन का है, कुछ नशा मातृभूमि की शान का है। हम लहराएंगे हर जगह ये तिरंगा, नशा ये हिंदुस्तान के सम्मान का है, नशा ये हिंदुस्तान के आवाम का है। सेना दिवस परेड नसों में जोश और उत्साह का संचार करते हुए, सर्द सुबह में देश प्रेम की गर्मी, देश प्रेम का जज्बा देखते ही बनता है करियप्पा परेड मैदान पर। The army chief will address his men with words of inspiration in just a short while from now, and we will witness a scintillating parade that has been lined up here at the Karyappa parade grounds as the army chief returns to the saluting days. The parade on Army Day symbolizes uniformity. Today it also showcases how we have evolved over the years in accordance with the changing face of warfare. The parade today is unique as it showcases the gradual change in the Army's equipment, fatigues and war waging capabilities. We will see a new and rededicated army in today's parade. ऐतिहासिक करियप्पा परेड मैदान सेना की सांस्कृतिक विरासत का परिचायक, हमारी अमूल्य धरोहर जिसके कण कण में सैनिकों की मेहनत की महक रची बसी है। These are the dedicated officers and men of the Indian Army and the brave wives of the martyrs who will be honored today by the Army Chief. And now the Army Chief. The Sena Medal is awarded in recognition of such individual acts of exceptional devotion to duty or courage as of special significance to the Army. Major Anil Kumar Rangi, 29 Rashtriya Rifles, the Grenadiers. 17 August 2020 को बारामूला में Major Anil Kumar Rangi ने क्विक रिएक्शन टीम का नेतृत्व करते हुए आतंकवादी द्वारा अंधाधुंध फायरिंग के बावजूद एक आतंकवादी को मार गिराया। इस वीरतापूर्ण कार्य के लिए मेजर अनिल कुमार रांगी को सेना मेडल वीरता से
सम्मानित किया जाता है। मेजर अनिल कुमार रांगी। मेजर महेंद्र सिंह 42 राष्ट्रीय राइफल्स आर्मी सर्विस कॉ 26 जून 2020 को जम्मू और कश्मीर के पुलवामा क्षेत्र में मेजर महेंद्र सिंह ने अपनी जान की परवाह किए बिना भारी गोलाबारी के बीच करीबी लड़ाई में एक आतंकवादी को मार गिराया। इस अदम्य साहस एवं वीरतापूर्ण कार्य के लिए मेजर महेंद्र सिंह को सेना मेडल वीरता से सम्मानित किया जाता है। मेजर महेंद्र सिंह। Major Neil Silas Lobo, 55 Rashtriya Rifles, the Armored Corps. On 19th October 2020, while leading a cordon operation in Jammu and Kashmir, Major Neil Silas Lobo crawled forward towards the target in spite of heavy indiscriminate terrorist fire and effectively engaged the fleeing terrorist at a close range. For displaying exceptional tactical acumen and bold courage, Major Neil Silas Lobo is awarded with Sena Medal Gallantry. Major Neil Silas Lobo. Captain Rahul Jha, 1st Battalion, the 1st Gorkha Rifles. On 8 September 2020, in Eastern Ladakh sector, Captain Rahul Jha, while leading his Ghatak platoon, prevented the advance of around hundreds of opponent troops, thereby denying the adversary to reach the dominating height. For displaying utter disregard to his own safety in the face of enemy firing, Captain Rahul Jha is awarded with Sena Medal Gallantry. Captain Rahul Jha. नायक बलजीत कुमार, फर्स्ट राष्ट्रीय राइफल्स द महार रेजिमेंट। 7 जून 2020 को जम्मू और कश्मीर में एक कॉर्डन एवं सर्च ऑपरेशन के दौरान नायक बलजीत ने स्थिति की गंभीरता को भांपकर अंधाधुंध फायरिंग के बीच अपने सटीक निशाने से एक खूंखार आतंकवादी को मार गिराया। इस अतुलनीय वीरता एवं अदम्य साहस के लिए नायक बलजीत को सेना मेडल वीरता से सम्मानित किया जाता है। नायक बलजीत कुमार। नायक अभिनय पाठक, 44 राष्ट्रीय राइफल्स द राजपूत रेजिमेंट। 17 अप्रैल 2020 को जम्मू और कश्मीर में एक कॉर्डन एवं सर्च ऑपरेशन के दौरान नायक अभिनय पाठक ने भारी गोलीबारी के बीच अपनी उत्कृष्ट युद्ध कला का प्रदर्शन करते हुए करीबी लड़ाई में एक खूंखार आतंकवादी को मार गिराया। अपने अदम्य साहस एवं शौर्य के लिए नायक अभिनय पाठक को सेना मेडल वीरता से सम्मानित किया जाता है। नायक अभिनय पाठक। Rifleman Niranjan, 3rd Battalion Rashtriya Rifles, the Jammu and Kashmir Rifles. On 25th September 2020, in Jammu and Kashmir, during a cordon and search operation, Rifleman Niranjan effectively blocked all escape routes of a fleeing terrorist. Later, he neutralized the deadly terrorist in a fierce gunfight. For displaying highest standards of battle and field craft and unflinching courage, Rifleman Niranjan is awarded Sena Medal Gallantry. Rifleman Niranjan. Sipoy Akash Rana, 34th Battalion, the Rashtriya Rifles.
on 4th April 2020, in a cordon operation in Jammu and Kashmir, Sipahi Akash Rana contained a fleeing terrorist by bringing down effective fire and neutralized the terrorist in a fierce exchange of fire. For displaying exemplary courage and bravery, Sipahi Akash Rana is awarded Sena Medal Gallantry. Sipahi Akash Rana. Sapper Burla Anjanelu, 1st Rashtriya Rifles, the Corps of Engineers. 10 October 2020 को जम्मू और कश्मीर में एक कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशन के दौरान सैपर बुरला अंजानेलू ने अपनी जान की परवाह न करते हुए बेहद करीबी लड़ाई में एक आतंकवादी को मार गिराया। इस वीरतापूर्ण कार्रवाई के लिए सैपर बुरला अंजानेलू को सेना मेडल वीरता से सम्मानित किया जाता है। सैपर बुरला अंजानेलू सैपर गुरमुख सिंह 19 बटालियन द राष्ट्रीय राइफल्स 15 मार्च 2020 को जम्मू और कश्मीर में एक कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशन के दौरान सिपाही गुरमुख सिंह ने भारी गोलीबारी के बीच एक छुपे हुए आतंकवादी को करीबी लड़ाई में मार गिराया। अदम्य साहस और पराक्रम के लिए सिपाही गुरमुख सिंह को सेना मेडल वीरता से सम्मानित किया जाता है। सिपाही गुरमुख सिंह। Colonel Ashutosh Sharma, Batu Sena Medal, 21 Rashtriya Rifles, posthumous. On 2nd May 2020, in Jammu and Kashmir, Colonel Ashutosh Sharma established an effective cordon and in a display of exemplary bravery, he entered the target's house and evacuated 5 civilian hostages under difficult circumstances. In the ensued firefight, he also eliminated 1 foreign terrorist commander in a close quarter battle. Despite being grievously injured, he continued to engage the second terrorist before succumbing to his injuries. For displaying exemplary leadership beyond call of duty and paying the ultimate sacrifice, Colonel Ashutosh Sharma is awarded Batu Sena Medal Gallantry. The award will be received by his brave wife, Mrs. Pallavi Sharma. Mrs. Pallavi Sharma. हवलदार देवेंद्र सिंह 4th बटालियन द पैराशूट रेजिमेंट स्पेशल फोर्सेस 4 अप्रैल 2020 को जम्मू और कश्मीर में एक ऑपरेशन के दौरान हवलदार देवेंद्र सिंह ने आतंकवादियों की गंभीर गोलाबारी के बीच अपने साथी की जान बचाई और अपनी जान की परवाह न करते हुए एक खूंखार आतंकवादी को करीब से मार गिराया, परंतु स्वयं वीरगति को प्राप्त हुए। अपनी वीरता एवं सर्वोच्च बलिदान के लिए हवलदार देवेंद्र सिंह को मरणोपरांत सेना मेडल वीरता से सम्मानित किया जाता है। पुरस्कार ग्रहण करेंगी उनकी धर्म पत्नी श्रीमती विनीता देवी। श्रीमती विनीता देवी। हवलदार बिपुल रॉय 81 माउंटेन ब्रिगेड सिग्नल कंपनी 15 जून 2020 को ऑपरेशन स्नो लेपर्ड के दौरान हवलदार बिपुल रॉय को गलवान घाटी में दुश्मन सैनिकों ने चारों ओर से घेर लिया। स्थिति को भांपते हुए उन्होंने अपनी जान की परवाह न करते हुए अपने साथियों को बचाया, लेकिन स्वयं वीरगति को प्राप्त हुए। इस शौर्यपूर्ण सर्वोच्च बलिदान के लिए हवलदार बिपुल रॉय को मरणोपरांत सेना मेडल वीरता से सम्मानित किया जाता है।
पुरस्कार ग्रहण कर रही हैं उनकी धर्मपत्नी श्रीमती रुम्पा रॉय दास। श्रीमती रुम्पा रॉय दास, गनर सुबोध घोष, 59 मीडियम रेजिमेंट। 13 नवंबर 2020 को जम्मू और कश्मीर में गनर सुबोध घोष ने दुश्मन के सीज फायर उल्लंघन के दौरान गनर की जिम्मेदारी निभाते हुए दुश्मन के मोर्चों को भारी नुकसान पहुंचाया, परंतु दुश्मन की जवाबी बमबारी में वे वीरगति को प्राप्त हुए। इस अदम्य साहस एवं सर्वोच्च बलिदान के लिए गनर सुबोध घोष को मरणोपरांत सेना मेडल वीरता से सम्मानित किया जाता है। पुरस्कार ग्रहण कर रही हैं उनकी धर्मपत्नी श्रीमती आनंदिता घोष। श्रीमती आनंदिता घोष, सिपाही कुंदन कुमार ओझा, 16 बटालियन द बिहार रेजिमेंट। 15 जून 2020 को ऑपरेशन स्नो लेपर्ड के दौरान सिपाही कुंदन कुमार ओझा अपने सेक्शन के स्काउट की जिम्मेदारी निभाते हुए अपने घायल साथियों की जान बचाई और उन्हें सुरक्षित क्षेत्र में ले गए, परंतु इस कार्रवाई में वे स्वयं वीरगति को प्राप्त हुए। शौर्यपूर्ण कार्रवाई के लिए और अपने सर्वोच्च बलिदान के लिए सिपाही कुंदन कुमार ओझा को सेना मेडल वीरता से मरणोपरांत सम्मानित किया जाता है। पुरस्कार ग्रहण कर रही हैं उनकी वीर पत्नी श्रीमती नम्रता कुमारी। श्रीमती नम्रता कुमारी, The Chief of the Army Staff will now present unit citations. The Chief of Army Staff citations are awarded to units of all arms and services, including minor units, for outstanding and sustained performance during operational tasks, peacetime, and aid to civil authorities. The commanding officers and their respective Subedar Majors will receive the awards. Eastern Command, 6th Battalion, the Rajput Regiment, Colonel P.S. Atwal, Yuddha Seva Medal, Sena Medal, Subedar Major Rukum Singh. First Battalion, the Jat Regiment, Colonel Karan Sagar, Sena Medal, Subedar Major Rajesh Kumar. Second Battalion, the Rajput Regiment, Colonel Neeraj Mishra, Subedar Major Devi Singh. Thirtieth Battalion, the Punjab Regiment, Colonel Mohit Parashar, Subedar Major Honorary Lieutenant Jarnail Singh. Fifth Battalion, the Assam Rifles, Colonel Mohammad Raza Israel, Sena Medal, Subedar Major S.P. Singh. Ninth Battalion, the Assam Rifles, Colonel Surinder Kumar, Subedar Major Pan Singh.
3 Engineer Regiment, Colonel S.K. Pillay, Subedar Major S.M. Singh. Central Command, Dogra Scouts, Colonel Deepankar Himalayan, Subedar Major Hemant Kumar. Northern Command, 1st Battalion, the Jammu and Kashmir Light Infantry, Colonel Ravi Kumar Pandey, Subedar Major Daljeet Singh. First Battalion, the 1st Gorkha Rifles, Colonel Vinay Kumar, Subedar Major Suren Tamang. Second Battalion, the Jat Regiment, Colonel S.E. Ray, Subedar Major Azad Singh. Second Battalion, the Sikh Light Infantry, Colonel Okendra Singh, Sena Medal, Subedar Major Sahib Singh. Fourth Battalion, the Ladakh Scouts, Colonel Ishwant Singh, Sena Medal, Subedar Major Muhammad Abdullah. Eleventh Battalion, the Gadhwal Rifles, Colonel Jagdeep Singh, Subedar Jagmohan Singh. Eighteenth Battalion, the Sikh Light Infantry, Colonel Jagpreet Singh Midha, Subedar Sikandar Singh. Twenty-first Battalion, the Gadhwal Rifles, Colonel Manish Som, Subedar Major Ummed Singh. H-72 Light Artillery Regiment, Colonel P. Senthil Kumar, Subedar Major Bodke Vishwanath Hiralal. Seventy-eighth Field Regiment, Colonel Sharat Nair, Subedar Major Ranjit Singh Yadav. Two-zero-one Engineer Regiment, Colonel Ratish Raj, Subedar Major Meghnatha Reddy K.
1st Battalion, the Rashtriya Rifles, Colonel Vishal Kumar Singh, Subedar Major Dalbir Singh. Third Battalion, the Rashtriya Rifles, Colonel Bhimaya P.S. Bartasena Medal, Subedar Major Subhash Singh. Twenty-ninth Battalion, the Rashtriya Rifles, Colonel Sumedha Banerjee, Subedar Major Amrit Lal Sharma. 55th Battalion, the Rashtriya Rifles, Colonel Arun Tom Sebastian, Sena Medal, Subedar Major Ramendra Singh. 'Our heartiest congratulations to the proud awardees. May I now request the Chief of Army Staff to kindly address the parade. सेना दिवस के शुभ अवसर पर भारतीय सेना के सभी रैंक्स, भूतपूर्व सैनिकों, वीर नारियों, परिवारों, विदेशी दूतावास के प्रतिनिधियों, उपस्थित अतिथिगण और मीडिया जगत के साथियों को तहे दिल से मेरी हार्दिक शुभकामनाएं और जय हिंद। सबसे पहले मैं पुरस्कार विजेताओं और यूनिट साइटेशन प्राप्त करने वाले यूनिट्स को मुबारकबाद देना चाहता हूं। शाबाश। राष्ट्र को और सेना को आपके उपलब्धि पर अत्यंत गर्व है। आज की शानदार परेड में हिस्सा लेने वाले सभी ऑफिसर्स, जेसीओज और जवानों को भी एक प्रभावशाली परेड के लिए मेरी शाबाशी। वेल डन। देश की रक्षा एक सैनिक का सर्वोच्च धर्म है, चाहे इसके लिए उसे अपने प्राण भी क्यों ना न्योछावर करने पड़े। आज हम उन शहीदों को याद करते हैं जिन्होंने देश की रक्षा में वीरगति प्राप्त की है। उनकी शहादत समस्त देश और भारतीय सेना के लिए प्रेरणा का स्रोत है। मैं उनके परिवारों को विश्वास दिलाता हूं कि हम उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर हमेशा खड़े रहेंगे। पिछला वर्ष सेना के लिए अत्यंत चुनौतीपूर्ण रहा। उत्तरी सीमाओं पर चीन के साथ चल रहे घटनाक्रम से आप परिचित हैं। स्थिति को नियंत्रण में रखने के लिए दोनों देशों के बीच सीनियर मिलिट्री कमांडर्स की हाल में ही 14वीं दौर की वार्ता संपन्न हुई है। अलग अलग स्तर पर संयुक्त प्रयासों से कई इलाकों से डिसएंगेजमेंट हो चुका है। ये अपने आप में एक सकारात्मक कदम है। म्यूचुअल और इक्वल सिक्योरिटी के सिद्धांत पर मौजूदा स्थिति का हाल निकालने के लिए हमारे प्रयास जारी रहेंगे। देश की रक्षा में बर्फीली चोटियों पर तैनात हमारे सैनिकों का मनोबल
आसमान छू रहा है। हमारा धैर्य हमारे आत्मविश्वास का प्रतीक है, लेकिन कोई भी इसकी परीक्षा लेने की गलती ना करे। हमारा मैसेज क्लियर है, भारतीय सेना सीमाओं पर एक तरफा यथास्थिति को बदलने की किसी भी कोशिश को सफल नहीं होने देगी। नियंत्रण रेखा पर स्थिति बीते साल की तुलना में बेहतर है। पिछले वर्ष फरवरी में हुई डीजीएमओस के बीच अंडरस्टैंडिंग के बाद सीज फायर वायलेशंस पर काफी हद तक रोक लगी गई, लेकिन पाकिस्तान आतंकवादियों को पनाह देने की अपने आदत से लाचार है। सीमा पार प्रशिक्षण शिविरों में तकरीबन 300 से 400 आतंकवादी घुसपैठ करने के अवसर की तलाश में बैठे हैं। सरहद पार से ड्रोन्स द्वारा हथियारों की स्मगलिंग की कोशिश भी जारी है। नियंत्रण रेखा पर हमारे सक्रिय ऑपरेशंस और मजबूत काउंटर इन्फिल्ट्रेशन ग्रिड से घुसपैठ की अनेक कोशिशों को नाकाम किया है। जम्मू और कश्मीर के आंतरिक इलाकों में पिछले 2 सालों से प्रगतिशील सुधार हुआ है। इसके चलते सरहद पार से समर्थित आतंकवादी तंजीमों की कोशिश रही है कि विकास की गति पर रोक डालना, और ये साजिश तेज कर दी गई है। गैर स्थानीय लोगों और गरीब मजदूरों को निशाना बनाना इसी साजिश का हिस्सा है। सिक्योरिटी फोर्सेस के लगातार प्रयासों से हिंसा की घटनाओं में काफी गिरावट आई है। पिछले 1 साल में सेना ने नियंत्रण रेखा और काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशंस में 194 आतंकवादियों को मार गिराया है। देश के उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में भी प्रोएक्टिव ऑपरेशंस के वजह से सुरक्षा स्थिति में सराहनीय सुधार हुआ है। इन ऑपरेशंस के वजह से ज्यादातर आतंकवादी संगठन आज सीज़फ़ायर में है। आंतरिक सुरक्षा के लिए सेना की तैनाती में की कटौती सुधरत हालातों का सबूत है। भारत म्यांमार सीमा का सुरक्षा की दृष्टि से काफी महत्व है, और असम राइफल्स द्वारा इस पर पूरा ध्यान दिया जा रहा है। सेना और असम राइफल्स राज्य सरकारों के साथ संयुक्त रूप से देश की एक्ट ईस्ट पॉलिसी को आकार दे रहे हैं। मौजूदा चुनौतियों और भावी खतरों का सामना करने और युद्ध क्षमता बढ़ाने के उद्देश्य से आधुनिकीकरण की दिशा में सेना लगातार ठोस कदम उठा रही है। इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट के तहत इन प्रयासों में एक नई तेजी आई है। देश के अग्रणी शिक्षा संस्थानों, जिसमें IITs भी शामिल है, के साथ मिलकर उभरती टेक्नोलॉजीज जैसे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन, क्वांटम कंप्यूटिंग, अनमैन्ड सिस्टम्स, डायरेक्टेड एनर्जी वेपन्स और स्वान ड्रोन्स के क्षेत्रों में काम तेजी से आगे बढ़ रहा है। आधुनिकीकरण के ये प्रयास के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर, जिसमें बॉर्डर रोड्स, टनल्स और अंडरग्राउंड स्टोरेज भी शामिल है, इसमें भी निरंतर सुधार हो रहा है। ये अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है। सेना के आधुनिकीकरण के ये प्रयास देश के आत्मनिर्भर भारत का सपने का एक अभिन्न हिस्सा है। मुझे विश्वास है कि इंडस्ट्रीज, MSMEs और एकेडमिया के साथ मिलकर हम एक आत्मनिर्भर सेना का विकास कर पाएंगे। राष्ट्रीय सहयोग राष्ट्रीय सुरक्षा की दृष्टि से एक बेहद महत्वपूर्ण क्षेत्र है। भारतीय सेना अपने ऊंचे दर्जे की ट्रेनिंग और प्रोफेशनलिज्म के लिए विश्व भर में मानी जाती है। इसी के कारण सेना के साथ ऑपरेशनल ट्रेनिंग के लिए काफी देशों के प्रस्ताव लगातार आते रहते हैं। आज सेना 110 देशों के साथ
रक्षा सहयोग में जुड़ी है। वर्ष 2021-22 में मित्रों देशों के 3,300 से ज़्यादा ट्रेनीज को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। कोविड महामारी के दौरान पड़ोसी देशों के साथ हमारी आपसी सहयोग और भी बढ़ा है। यूनाइटेड नेशंस पीस कीपिंग ऑपरेशंस में भारतीय सेना का सदा से ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है। आज भी हमारे सेना के 5,000 से भी ज़्यादा सैनिक विभिन्न पीस कीपिंग मिशंस में तैनात है, जो देश को एक अलग पहचान दे रहे हैं। ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस और डिजास्टर रिलीफ सेना के ऑपरेशंस का एक अभिन्न हिस्सा बन चुका है। अभी हाल में ही हमने ब्रिटिश आर्मी के साथ एक्साइज कोंकण शक्ति और बिम्स्टेक राष्ट्रों के साथ पैनिक्स एक्सरसाइज आयोजित किया। ये दोनों एक्सरसाइजेज आज के पैंडेमिक सिनारियो पर आधारित थे। आने वाले समय में ये हमारे संयुक्त प्रयासों में बहुत उपयोगी साबित होंगे। ओलंपिक गेम्स में अपने खिलाड़ियों की उपलब्धियों के उल्लेख भी मैं आज करना चाहूँगा। इस बार पहले के तुलना में हमने सबसे ज़्यादा 16 खिलाड़ियों ने 6 डिसिप्लिन में हिस्सा लिया और देश को एथलेटिक्स में पहला स्वर्ण पदक दिलवाया। भारतीय खेल इतिहास में ये एक स्वर्णिम क्षण है। सेना ने महिलाओं को समान अवसर देने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। अब वुमेन ऑफिसर्स भी सेना में ऊंचे रैंक्स हासिल करके बड़े जिम्मेदारियां निभा सकेंगी। यहाँ मैं ये भी बताना चाहूँगा कि नेशनल डिफेंस एकेडमी में इस वर्ष वुमेन कैडेट्स को शामिल करने की तैयारियां जोरों से चल रही हैं। आर्मी एविएशन को भी वुमेन पायलट्स के लिए मंजूरी दे दी गई है और इनका ट्रेनिंग जारी है। सेवानिवृत्त सैनिकों के क्लेम्स और पेंशन संबंधित कार्यों को सफल करने के लिए डिजिटल इंडिया के तहत स्पर्श यानी कि सिस्टम फॉर पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन रक्षा वेबसाइट को लागू किया गया है। भूतपूर्व सैनिकों को निरंतर सपोर्ट देने की दिशा में डायरेक्टरेट ऑफ इंडियन आर्मी वेटरन्स ने पिछले वर्ष लगभग 10,000 बेनिफिशरीज को 40 करोड़ रुपए का लाभ पहुंचाया है। लगभग 6 करोड़ रुपए के पेंशन एरियर्स ESM और NOK को दिए गए। DIV में एक वीरंगना सेवा केंद्र स्थापित किया जा रहा है। ये केंद्र वीर नारीज और NOK के क्लेम्स, ग्रीवेंसेस और वेलफेयर के लिए एक सिंगल विंडो मैकेनिज्म का काम करेगा। इसके अलावा पूरे देश में लगभग 56 लाख पूर्व सैनिकों और उनके परिवारों को ECHS द्वारा क्वालिटी हेल्थ केयर प्रदान किया जा रहा है। इसी को और प्रभावशाली बनाने के लिए हमारी कोशिशें लगातार जारी हैं। मेरा आज का संबोधन भारतीय नौसेना और भारतीय वायुसेना के योगदान और सपोर्ट की सराहना किए बिना अधूरा रहेगा। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आने वाले समय में तीनों सेनाएं संयुक्त रूप से ऑपरेशंस को अंजाम देकर युद्ध क्षेत्र में देश को विजयी बनाएगी। इसी उद्देश्य से थिएटराइजेशन पर काम एक समयबद्ध प्लान के अनुसार चल रहा है। इससे संबंधित आने वाले समय में कई ट्रांसफॉर्मेशनल बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। अंत में मैं आप सभी से कहना चाहूँगा कि कोविड महामारी आज भी एक बड़ी चुनौती है। फोर्स प्रिजर्वेशन के जो कदम हमने 2 साल पहले उठाए थे, उसी के वजह से न केवल हम अपने आप को बचा सके बल्कि सीमाओं पर आए खतरों का भी मुंह तोड़ जवाब दे पाए। अभी भी फोर्स प्रिजर्वेशन का उतना ही महत्व है। हमें अपने अनुशासन और सजगता से इस चुनौती को एक बार फिर हराना है। स्वाधीनता के 75 वर्ष में
आज सेना दिवस पर भारतीय सेना एक बार फिर स्वयं को नाम, नमक और निशान के प्रति समर्पित करती है। मुझे पूरा विश्वास है कि देश की रक्षा में भारतीय सेना सदैव अग्रसर रहेगी। धन्यवाद। जय हिंद। आसान नहीं, ये राह कोई आसान नहीं। चाहे कोई धन निर्धन हो, चाहे शहर या वन निर्जन हो, इससे बढ़कर, इससे उत्तम और कोई सम्मान नहीं। मिलती नहीं हर एक को वर्दी धारण का सम्मान नहीं। ये राह कोई आसान नहीं, ये राह कोई आसान नहीं। लेडीज एंड जेंटलमैन, टुडेज परेड इज यूनिक as we have on display vintage weapons and equipment used by the Indian Army from independence till date. Also are the myriad hues of uniform donned over the last 7 decades, from Sam Browns to olive greens, also on display. The transition of weapons, systems and equipment from the 1940s to the present day contemporary modern equipment made in India. Sena Adhyaksh General Manoj Mukund Narvane ne Sena Divas ke avsar par apne sandesh mein भारतीय सेना की वर्तमान प्राथमिकताओं को रेखांकित किया और भविष्य की योजनाओं का भी संकेत दिया। कुछ ही समय के पश्चात मार्च पास्ट की शुरुआत होगी। परेड कमांडर मेजर जनरल आलोक कक्कड़ जिप्सी पर सधे हुए अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। अनुशासित मार्चिंग दस्ते कुछ ही समय के पश्चात डायस के समक्ष पहुंचेंगे और थल सेना अध्यक्ष को सलामी देंगे। जब साहस के बादल बरसते हैं, समर्पण की जमीन पर बलिदान का आसमान झुकता है, पराक्रम के क्षैतिज पर, तब जाकर जन्म होता है सर्वोच्च पराक्रम का। भारतीय सेना की गौरवशाली परंपरा उसका साक्षी बनता हुआ करियप्पा परेड मैदान मार्च पास्ट की विधिवत शुरुआत। द सोल्जर्स प्रोवाइड अ ग्लिम्प्स ऑफ द नेशंस गाइडिंग प्रिंसिपल्स ऑफ सेक्युलरिज्म ऑफ अ यूनाइटेड ब्रेव एंड स्ट्रॉन्ग आर्मी एंड हैव ऑलवेज डन द कंट्री प्राउड। इन द इंडियन आर्मी द फीलिंग ऑफ ब्रदरहुड एंड एस्प्री द कोर बाइंड्स द सोल्जर्स टुगेदर, लीविंग नो रूम फॉर डिसहार्मनी। Today's parade is a window to the multifaceted and dynamic institution of the Indian Army in all its glory and splendor. Parade Commander Major General Alok Kakkad ke theek piche Paramveer Chakra aur Ashok Chakra vijeta
सुबेदार संजय कुमार, परमवीर चक्र, कर्नल डी श्री राम कुमार अशोक चक्र, सुबेदार मेजर योगेंद्र सिंह यादव परमवीर चक्र। सलामी मंच की ओर अग्रसर। दिस इज एन इंटरेस्टिंग पिक्चर। इन वन फ्रेम वी सी द इंडियन आर्मी मार्चिंग टुवर्ड्स द फ्यूचर। राइट बिहाइंड इट इज द 61st कैवलरी दैट रिप्रेजेंट्स द पास्ट एंड ऑफ कोर्स आवर मेकनाइज्ड स्ट्रेंथ, आवर प्रेजेंट एंड द फ्यूचर, ऑल इन वन फ्रेम। सलामी मंच के सामने मार्च पास्ट की शुरुआत के क्रम में परेड कमांडर मेजर जनरल आलोक कक्कड़, उनके ठीक पीछे परमवीर चक्र और अशोक चक्र विजेता, और उनके ठीक पीछे अश्वारोही दल 61st कैवलरी का दस्ता कुछ ही समय में सलामी मंच के सामने पहुंचने के क्रम में। चाहता हूं देश की धरती तुझे कुछ और भी दूं, चाहता हूं देश की धरती तुझे कुछ और भी दूं। करियप्पा परेड मैदान पर यही जज्बा, यही जोश, यही भावना सर्वत्र अवलोकित होती हुई। भारतीय सेना का ऊंचा मनोबल, अनुशासन, सदैव तत्पर रहने की प्रवृत्ति। थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने अपने उद्बोधन में इस बात का भी संकेत दिया कि भारतीय सेना को कमजोर समझने की कोई भूल न करे। अशोक चक्र और परमवीर चक्र विजेता सुबेदार मेजर योगेंद्र सिंह यादव, सुबेदार संजय कुमार और अशोक चक्र विजेता कर्नल डी श्रीराम कुमार सलामी मंच के समक्ष से गुजरते हुए उपस्थित जनसमूह रोमांचित अंदाज में उनका अवलोकन करते हुए। द मैग्निफिसेंट मेन ऑन देयर मैग्निफिसेंट माउंट्स, द 61st कैवलरी led by Major Mrityunjay Singh Chauhan. Raised in 1953, the 61st Cavalry is the only serving active horsed cavalry regiment in the world. The motto of the regiment is Ashva Shakti Yasho Bal. Horse power is supreme strength. कैवलरी के ठीक पीछे पहला मार्चिंग कंटिंजेंट द ब्रिगेड ऑफ गार्ड्स के सजीले जवान, अपने हाथों में 75 झंडे थामे भारतीय सेना के गौरव को दर्शाते हुए नेतृत्व 14वीं बटालियन ब्रिगेड ऑफ गार्ड्स के कैप्टन अंकित यादव कर रहे हैं। इस रेजिमेंट की नींव फील्ड मार्शल KM करियप्पा ने डाली थी। ब्रिगेड ऑफ गार्ड्स का आदर्श वाक्य पहला हमेशा पहला, युद्ध घोष गरुण काहू बोल प्यारे। द आइकॉनिक राजपूत रेजिमेंट लेड बाय लेफ्टिनेंट वरुण प्रताप सिंह ऑफ 17th राजपूत रेजिमेंट। Smart salute to the Army Chief. The Rajput Regiment is one of the oldest in the Indian Army and came into existence 200 years ago. War cry of Rajput.
रेजिमेंट इज बोल बजरंग बली की जय। और अब सलामी मंच के सामने 1960 के दशक की यूनिफॉर्म पहने 303 हथियारों के साथ अगला दस्ता असम रेजिमेंट का नेतृत्व 14 असम बटालियन के कैप्टन गौरव राणा कर रहे हैं। असम रेजिमेंट का गठन 15 जून 1941 को शिलांग में हुआ था। आदर्श वाक्य असम विक्रम, युद्ध घोष राइनो चार्ज। Evolution of the Indian Army through the decades in today's parade through their uniforms. Jammu and Kashmir Light Infantry, led by Major Ritesh Tiwari of the 5th Battalion of the Jammu and Kashmir Light Infantry. The motto of the regiment is Balidanam Veer Lakshanam. Are donning the uniform of the 1970s. सलामी मंच के सामने अगला दस्ता है सेना आयुध कोर का, नारी शक्ति को प्रदर्शित करते हुए नेतृत्व कर रही हैं लेफ्टिनेंट मनीषा बोरा। सेना की सभी सामान्य आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए गठित बोर्ड ऑफ ऑर्डिनेंस के द्वारा 8 अप्रैल 1775 को पहली बार एक संगठन को गठित किया गया था। कोर का आदर्श वाक्य सुआ तेला तुनंती, जिसका आशय योद्धा के लिए उसका हथियार। एंड डॉनिंग द न्यू कॉम्बैट यूनिफॉर्म ऑफ द इंडियन आर्मी इंट्रोड्यूस्ड हियर टुडे इज द नेक्स्ट कंटिंजेंट ऑफ द पैराट्रूपर्स लेड बाय मेजर विशेष पवार ऑफ द 23rd पैराशूट रेजिमेंट, फॉन्डली नोन एज द रेड बेरेज। The parachute brigade was raised in Delhi in October 1941. Their regimental song is Kadam Kadam Badhaye Ja, Piche Hatna Kaam Nahi, Aage Badhe Ja. Salami Manch ki ora agrasar गरज के साथ अगला दस्ता सेंचुरियन टैंक का, जिसका नेतृत्व कर रहे हैं पूना हॉर्स के कैप्टन राहुल शर्मा। सेंचुरियन टैंक 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में भारतीय सेना का मुख्य युद्धक टैंक था। पूना हॉर्स के परमवीर चक्र से सम्मानित सेकंड लेफ्टिनेंट अरुण खेत्रपाल ने अपने फार्म गुस्ता नामक सेंचुरियन टैंक से पाकिस्तान के कई टैंक उस युद्ध में बर्बाद किए थे। सेंचुरियन टैंक के बाद अब बारी है मुख्य युद्धक टैंक अर्जुन की, जिसकी कमान संभाली है 75 आर्मर्ड रेजिमेंट के लेफ्टिनेंट स्वप्निल ने। रेजिमेंट का आदर्श वाक्य साहसम विजयते, अर्थात वीरता की जीत होती है। एंड
thundering towards the saluting dais is the detachment of the armored personnel carrier Topaz, commanded by Major Ravi Kumar. The Indian Army inducted the armored personnel carrier Topaz in the late 1960s. It was used as an armored battle taxi to move the infantry swiftly from one to the other point. Infantry Combat Vehicle, ICBPM-2, to follow Topaz. And here it is, the Combat Vehicle BMP-2K, being led by Lieutenant Rishikesh Sharda of the 2nd Guards of the 1st Battalion of the Grenadiers Regiment. The motto of the battalion is Pehla Hamesha Pehla. चौहत्तरवें सेना दिवस के अवसर पर भारतीय सैन्य शक्ति की उत्तम और उन्नत क्षमता का प्रदर्शन अगला दस्ता 75x24 टोट गन्स का नेतृत्व मेजर पी शंकर दत्त द्वारा भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित गन जिसका निर्माण स्वर्गीय ब्रिगेडियर गुरदयाल सिंह ने 1960 में किया था। आदर्श वाक्य सर्वत्र इज्जत हो इकबाल। सलामी मंच की ओर अग्रसर अगला दस्ता धनुष गन सिस्टम का जिसका नेतृत्व कर रहे हैं लेफ्टिनेंट सत्यम मिश्रा। आदर्श वाक्य प्रोफेशनलिज्म परफेक्शन एंड प्राइड। एंड इंडीड वी सी प्रोफेशनलिज्म परफेक्शन एंड प्राइड ऑफ द इंडियन आर्मी हियर एट द करप्पा परेड ग्राउंड्स टुडे। A day of great pride also for all of us who are watching this parade. Sixteen Engineer Bridging Regiment or PMS is being commanded by Lieutenant Siddharth Sinha. This bridge was inducted in the Corps of Engineers in 1970 and the bridge has now been indigenized. This bridge can lay up to 300 meters of floating assault bridge for crossing of tanks over water obstacles. The regiment of the motto is Padineri Podu Palam. Army in all its might being presented here. The Sarvatra bridging equipment being led by Lieutenant Dipashu Lalar of the 38th Assault Regiment. This indigenous equipment has been developed by DRDO. The regiment motto Sada Aage सबसे आगे। सलामी मंच की ओर अग्रसर अगला दस्ता भारतीय सेना के कोर ऑफ सिग्नल्स का इलेक्ट्रॉनिक युद्ध सिस्टम हंगेरियन टेक्नोलॉजी 16 इलेक्ट्रॉनिक युद्ध सिस्टम नेतृत्व कैप्टन गणेश नन्नावारे। पिछले 3 दशक से ये भारतीय सेना की इलेक्ट्रॉनिक्स कैपेबिलिटी को बढ़ाता रहा है। उसके ठीक पीछे तरंग शक्ति विद्युतीय युद्ध प्रणाली आधुनिकतम तकनीक का इस्तेमाल
10 ईडब्ल्यू बटालियन के मेजर विवेक सहरावत जिसका नेतृत्व कर रहे हैं। दुश्मन की संचार प्रणाली को ये 25 किलोमीटर दूर से ही विफल करने में सक्षम है। Now the Tiger Cat and Akash weapon systems. The Tiger Cat missile under the command of Captain Rajit Singh of the Army Defence College. The Tiger Cat missile was inducted in the Indian Anti-Aircraft Artillery in 1972. The regiment of the motto regiment is Akashe Shatrun Jahi. टाइगर कैट और आकाश मिसाइल सिस्टम हमारे देश की हवा में मार करने की क्षमता का प्रदर्शन। सलामी मंच के सामने से गुजरता हुआ यह दस्ता, उपस्थित जनसमूह अब अवलोकन कर रहे हैं उन खिलाड़ियों का जिन्होंने सेना का अंग रहते हुए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में भारत का नाम रोशन किया। सुबेदार मेजर जीतू राय सेना मेडल, विशिष्ट सेना मेडल, जाने माने निशानेबाज, राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक विजेता। उनके साथ सुबेदार मेजर सतीश कुमार मुक्केबाजी में, सुबेदार तरुण दीप रॉय ओलंपियन, जाने माने तीरंदाज, एशियाई खेलों में पदक, सुबेदार मनीष कौशिक विश्व चैंपियनशिप, राष्ट्रमंडल खेल और एशियाई खेलों में पदक विजेता, नायब सुबेदार प्रवीण जाधव टोक्यो ओलंपिक खेलों में शानदार प्रदर्शन रहा, और हवलदार अर्जुन कुमार साहू जिन्होंने विश्व चैंपियनशिप में बेहतरीन प्रदर्शन किया। और अब वो परेड कमांडर सलामी मंच के समक्ष ब्रिगेडियर सनातन सिंह। एनसीसी कैडेट्स रोमांचित महसूस करते हुए इस महा आयोजन का अंग बनते हुए परेड कमांडर सलामी मंच के समक्ष से गुजरते हुए ब्रिगेडियर सनातन सिंह विशिष्ट सेना मेडल सम्मान सैल्यूट करते हुए थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे को। व्हाट अ सिंटिलेटिंग परेड दिस हैज बीन ऑफ द मेन एंड मशीन्स ऑफ द इंडियन आर्मी, बट द डे इज नॉट ओवर एज येट बिकॉज देयर इज अ लॉट इन स्टोर फॉर अस टुडे। और सलामी मंच के सामने पहुंचता हुआ मिलिट्री बैंड, सुबेदार मेजर शोभन सिंह वन सिग्नल ट्रेनिंग सेंटर से, संगीत की स्वर लहरियां विजाओं में गूंजती हुई। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, धुन बजाते हुए मिलिट्री बैंड उपस्थित जनसमूह मुग्ध होकर इस आकर्षक परेड का आनंद लेते हुए, विदेशों के सैन्य अधिकारी, राजनयिक, मिलिट्री अटैचीज भी आज के इस सेना दिवस परेड का हिस्सा बन चुके हैं। और अब बारी है सुबेदार मेजर शिवरतन राजपूत रेजिमेंटल सेंटर और सुबेदार मेजर मलकीत सिंह लद्दाख स्काउट्स रेजिमेंटल सेंटर के नेतृत्व में
पाइप्स एंड ड्रम्स के दस्ते की। शान से आगे बढ़ता हुआ दस्ता धुन बजा रहा है लहूरों की रेलिमाई। मैदान पर संगीत की स्वर लहरियां बिखेरता हुआ पाइप्स एंड ड्रम्स का दस्ता, सुबेदार मेजर शिवरतन और सुबेदार मेजर मलकीत सिंह के नेतृत्व में। The Indian Army does indeed march forward to the melodious tunes of its military bands. These are traditions that hark back to ancient times. They are as modern and as mesmeric today as they would have been then. इस वर्ष हम अपनी आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। भारतीय सेना ने अपनी स्थापना से लेकर आज तक कर्तव्य परायणता, पराक्रम, देश प्रेम और वीरता के नए अध्याय लिखे हैं। उन्हें को समर्पित है यह गीत माटी का कर्ज।
भारतीय आज का ये पावन पर्व भारतीय सेना के उन शूरवीरों के प्रति समर्पित है जिन्होंने राष्ट्र प्रेम की नई इबारत लिखी। पराक्रम और बलिदान की गौरव गाथा। अंग्रेजों के 200 साल के शासन के बाद 15 अगस्त 1947 का वो ऐतिहासिक दिन जब भारत आजाद हुआ और भारतीय सेना ने मातृभूमि की रक्षा और तिरंगे का मान बरकरार रखने के लिए ली थी शपथ। पाकिस्तान ने कश्मीर हथियाने के लिए ऑपरेशन गुलमर्ग के तहत कबायली लश्करों को श्रीनगर पर कब्जा करने के लिए भेजा। कबायलियों के भेस में पाकिस्तानी फौजियों ने मुजफ्फराबाद, उरी और बारामूला शहरों में दिल दहलाने वाली घटनाओं को अंजाम दिया। कश्मीर रियासत के महाराजा हरि सिंह ने कश्मीरी आवाम की सुरक्षा की खातिर 26 अक्टूबर 1947 को इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर हस्ताक्षर किए और कश्मीर हमेशा के लिए बन गया भारत का एक अटूट अंग। कश्मीर के बिगड़ते हुए हालातों को मद्देनजर रखते हुए भारतीय सेना ने एक पल भी ना गवाया और मात्र 24 घंटों के अंदर वनसिख की पूरी बटालियन को दिल्ली के पालम हवाई अड्डे से श्रीनगर के लिए रवाना कर दिया। सर, सिग्नल पलटून वाला जहाज तो जम्मू में ही इमरजेंसी लैंडिंग कर गया है। हमें तो ये भी नहीं पता कि श्रीनगर हवाई अड्डे पर कबालियों ने कहीं कब्जा न कर लिया हो। सुना है हजारों की गिनती में है ये घुसपैठिए। डोंट वरी, हजारों हो या लाखों, हमारा एक एक जवान सवा सवा लाख के बराबर है और श्रीनगर की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी हमारी ही है। फिक्र ना करो, लैंड तो हमारा जहाज श्रीनगर में ही होगा। श्रीनगर हवाई अड्डे की सुरक्षा के लिए लेफ्टिनेंट कर्नल रंजीत राय की योजना के मुताबिक एक पलटून को पीछे छोड़कर वनसिख की चार्ली कंपनी हजारों कबाइलियों को श्रीनगर से दूर ही रोकने के लिए निकल पड़ी। कर्नल दीवान रंजीत राय की रणनीतिक सूझबूझ ने हमलावरों को शहर से दूर ही रोककर श्रीनगर को तो बचा लिया, लेकिन इसके बदले उनको अपनी जान की आहुति देनी पड़ी। कबायली फिर योजना बदलकर बडगाम के रास्ते श्रीनगर की ओर बढ़े। दूसरे हमले में भी फोर कुमाऊं के मेजर सोमनाथ शर्मा ने एक हाथ घायल होने के बावजूद और सिर्फ एक कंपनी के साथ 700 से अधिक पाकिस्तानियों को श्रीनगर हवाई अड्डे तक पहुंचने से रोके रखा। इस बैटल ऑफ बडगाम में मेजर सोमनाथ शर्मा साहस और शौर्य से लड़ते वीर गति को प्राप्त हुए। इस बहादुरी के लिए उन्हें भारत के पहले परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। आजादी के बाद भारतीय कमांडरों की इस पहली जीत ने साबित कर दिखाया कि देश की अखंडता भारतीय सेना के सुरक्षित हाथों में है। भारतीय सेना के इतिहास के सुनहरे पन्नों में दर्ज हुआ 15 जनवरी 1949 का वो दिन जब लेफ्टिनेंट जनरल के एम करियप्पा बने सेना के पहले भारतीय कमांडर इन चीफ। हम इसी दिन को आज आर्मी डे के नाम से मना रहे हैं। ।1960 का दशक भारतीय सेना के लिए चुनौतियों से भरा था। इस दौरान सेना ने 3 सरहदों पर लड़ाइयां लड़कर भारत की सीमाओं को सुरक्षित रखा।
वर्ष 1962 में भारतीय सेना ने कड़ी परिस्थितियों में चीन के साथ युद्ध लड़ते हुए रेजांगला में सेना के 120 सैनिकों ने अपने से 10 गुना ज्यादा चीनी सैनिकों को मौत के घाट उतारा तथा आखिरी गोली और आखिरी जवान तक लड़ते हुए बहादुरी और सैन्य धर्म की अद्भुत मिसाल कायम की। 1965 में पाकिस्तान ने विदेशी पैटर्न टैंकों और F-86 लड़ाकू विमानों के दम पर ऑपरेशन जिब्राल्टर में हजारों लश्कर भेजकर एक बार फिर कश्मीर को हथियाने की कोशिश की। तलवार की नोक पर या एटम बम के डर से कोई हमारे देश को झुकाना चाहे, दबाना चाहे, ये देश हमारा दबने वाला नहीं। एक सरकार के नाते हमारा क्या जवाब हो सकता है सिवाय इसके कि हम हथियारों का जवाब हथियारों से दें। भारतीय सेना का पंजाब सेक्टर से शुरू हुआ जवाबी हमला सियालकोट, लाहौर और कसूर के लिए खतरा बन गया। इस युद्ध में भारतीय सेना ने हाजीपीर, असल उत्तर, फिलोरा, बरकी और डोगराई जैसे स्थानों पर निर्णायक जीत हासिल की। दुश्मन के पास आधुनिक अमरीकी हथियारों के बावजूद भारतीय सेना ने यह साबित कर दिखाया कि लड़ाई केवल हथियारों से नहीं बल्कि हथियार चलाने वालों के जोश, जज्बे और जुनून से जीती जाती है। भारतीय सेना के सीनियर कमांडर्स की सामरिक दक्षता, युद्ध कौशलता तथा सैनिकों के अदम्य साहस और बलिदान के द्वारा ये शानदार जीत हासिल हुई। 1971 में बांग्लादेश की आजादी का आंदोलन पूरे चरम पर था। पाकिस्तान ने इस आंदोलन को बेरहमी से कुचलने की कोशिश की। तब तकरीबन 1 करोड़ बांग्लादेशी शरणार्थियों ने भारत के पूर्वी राज्यों में आकर शरण ली। भारत ने उन मजलूम बेसहारा लोगों की मदद के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया, लेकिन पाकिस्तान को ये बात बर्दाश्त नहीं हुई और 3 दिसंबर को उसने भारत के पश्चिमी हवाई अड्डों पर हमले कर दिए। दोनों सरहदों पर जंग छिड़ गई। पूर्वी क्षेत्र में भारतीय सेना का मुख्य उद्देश्य बांग्लादेश को आजाद कराना था, इसलिए ऑपरेशन कैक्टस लिली के तहत भारतीय सेना 3 तरफ से दुश्मन को पछाड़ती ढाका की ओर तेजी से बढ़ रही थी। मेघना ब्रिज इज हैवली फोर्टिफाइड, टेक ओवर में काफी समय लग सकता है और ऊपर से हाई कैजुअल्टीज होने की भी पॉसिबिलिटी है। ये नदी हमें ढाका तक पहुंचने से नहीं रोक सकती। अगर हम इस मेघना नदी को ब्रिज से पार नहीं कर सकते तो हम अपना ब्रिज बना लेंगे, हेली ब्रिज। मेघना हेली ब्रिज ऑपरेशन के अधीन 36 घंटों के अंदर 110 हेलीकॉप्टर सॉर्टीज उड़ाकर भारतीय सेना ने पूरी ब्रिगेड को मेघना नदी के उस पार पहुंचाया। यह भारतीय सेना का आज तक का सबसे बड़ा हेलीकॉन ऑपरेशन है। जहां पाकिस्तानी फौज हिली, जमालपुर, फुलना और सिलहट को भारतीय सेना से बचाने में व्यस्त थी, वहीं भारतीय सेना के बहादुर सैनिकों के द्वारा तंगेल में सफलतापूर्वक किए गए पैराड्रॉपिंग ने पाकिस्तानियों का हौसला तोड़ दिया। जहां एक तरफ भारतीय सेना पूर्वी मोर्चे पर लड़ रही थी, वहीं पश्चिमी सरहद पर भी पाकिस्तान के साथ घमासान युद्ध छिड़ा हुआ था। पर दुश्मन ये नहीं जानता था कि भारतीय सेना दोनों ही मोर्चों पर एक साथ लड़ने में और जीत हासिल करने में पूरी तरह से समर्थ है। लोंगेवाला की शर्मनाक हार के बाद पाकिस्तान को एक के बाद एक शिकस्त मिल रही थी। पाकिस्तान श्रीनगर राष्ट्र मार्ग पर कब्जा कर जम्मू कश्मीर का पूरे भारत से संपर्क तोड़ना चाहता था, पर भारतीय सेना ने
4 दिसंबर को शकरगढ़ बल्ज पर पहले ही हमला बोलकर उसके मंसूबों पर पानी फेर दिया। एक और भीषण लड़ाई बैटल ऑफ बसंत भारतीय सैनिकों द्वारा दुश्मन के खिलाफ। यह 17 पुना हॉर्स ब्रावो स्क्वाड्रन का टैंक, जिसके टैंक कमांडर है सेकंड लेफ्टिनेंट अरुण खेत्रपाल। विकट परिस्थितियों में भारतीय सेना का यह जाबाज सैनिक दुश्मन के घर में घुसकर पाकिस्तानी टैंकों के खिलाफ निरंतर आग उगलता और एक के बाद एक पाकिस्तानी बैटन टैंकों को तबाह करता जा रहा था। इसी बीच एक गोला सेकंड लेफ्टिनेंट अरुण खेत्रपाल के टैंक को लगा और टैंक में आग लग गई। ब्रावो फोर, मूव बैक। आई से अगेन, मूव बैक। ब्रावो फोर, माय मेन गन इज स्टिल वर्किंग। आई विल गेट दिस। ऐसी आपात स्थिति में भी देश का ये सच्चा सपूत आखिरी सांस तक लड़ता रहा और इस तरह लिखी गई सेकंड लेफ्टिनेंट अरुण खेत्रपाल द्वारा पाकिस्तानी टैंकों की बर्बादी की दास्तान बैटल ऑफ बसंतर बना पाकिस्तानी पैटर्न टैंकों का कब्रिस्तान। भारतीय सेना की लाइटनिंग कैंपेन ने पाकिस्तानी फौज को 13 दिनों के भीतर अपने घुटनों पर ला दिया और बांग्लादेश में लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा के आगे लेफ्टिनेंट जनरल नियाजी और 93,000 पाकिस्तानी सैनिकों ने बिना शर्त आत्मसमर्पण किया। हमारी सेना का फूलों की वर्षा से अभिनंदन किया गया। भारतीय सेना की विजय ने ही वो नींव रखी जिस पर एक नए राष्ट्र बांग्लादेश का निर्माण हुआ। 1971 की जंग जीतने के बाद भी भारतीय सेना ने अनेकों चुनौतियों का सामना किया। वर्ष 1984 पाकिस्तानी फौज सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जा करने की फिराक में थी। भारतीय सेना ने ऑपरेशन मेघदूत के तहत 13 अप्रैल 1984 को दुनिया के सबसे ऊंचे और दुर्गम युद्ध क्षेत्र सियाचिन ग्लेशियर को अपने कब्जे में ले लिया। 20,500 फुट की ऊंचाई वाली बर्फीली पहाड़ियों पर तिरंगा फहराकर देश की उत्तरी सरहद को सुरक्षित किया। सूबेदार मेजर बाना सिंह की शूरवीरता और दिलेरी को देखते हुए कैड पोस्ट का नाम बदलकर बाना पोस्ट रखा गया और उन्हें भारत के सर्वोच्चतम परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। मगर पाकिस्तान अपने कुटिल मंसूबे से बाज नहीं आया और 1999 में एक बार फिर पाकिस्तानी सैनिकों ने वेश बदलकर कश्मीर के कारगिल जिले की चोटियों पर धोखे से कब्जा कर लिया। हम शांति चाहते हैं, ये तो दुनिया ने देखा। अब दुनिया ये देखेगी कि हम शांति की रक्षा के लिए और अपनी शक्ति का भी प्रदर्शन कर सकते हैं। लड़ाई के परिणाम के बारे में भी मेरे मन में कोई संदेह नहीं है। हमारी विजय निश्चित है और हम विजयी होकर दिखाएंगे। भारतीय सैनिकों ने ऑपरेशन विजय के तहत घुसपैठ करते पाकिस्तानियों को द्रास कारगिल की दुर्गम चोटियों से खदेड़ना शुरू कर दिया। परिस्थितियां विपरीत थी, मौसम प्रतिकूल, पर देश प्रेम की वो ज्वाला जो भारतीय सेना के अंदर थी वह हर तूफान को शिकस्त देने के लिए पूरी तरह से तैयार थी। भारतीय सैनिकों के असंख्य बलिदानों और जूनियर लीडरशिप के प्रभावी प्रदर्शन के फलस्वरूप 26 जुलाई 1999 को एक बार फिर से पाकिस्तान को करारी हार मिली। देश की अखंडता का मूल्य वीर जवानों ने अपने रक्त से चुकाया।
इन शहीदों ने भारतीय सेना की शौर्य व बलिदान की उच्च परंपरा का निर्वहन किया, जिसकी सौगंध हर सिपाही तिरंगे के समक्ष लेता है। भारतीय सेना ने नियंत्रण रेखा के पार सर्जिकल स्ट्राइक करके सीमा के उस तरफ आतंकवादी शिविरों पर हमला कर उन्हें तबाह कर दिया। राष्ट्रहित की कोई सीमा नहीं होती को अंजाम देते हुए नियंत्रण रेखा पार सर्जिकल स्ट्राइक कर देशभक्ति और हौसले का एक नया कीर्तिमान स्थापित किया। अब दुश्मन दोबारा कोई हिमाकत नहीं करेगा, क्योंकि वो जानता है कि भारतीय सेना कहीं भी किसी भी वक्त प्रहार कर सकती है। अस्मिता की बात हो, जब राष्ट्र पर आघात हो, हम चुप नहीं बैठेंगे, हम दुश्मन पे मारेंगे, हम खुस के मारेंगे, हम खुस के मारेंगे। ১৯৪৭ की भारतीय सेना, जब अस्मिता की बात हो, जब राष्ट्र पर आघात हो, हम चुप नहीं बैठेंगे, हम दुश्मन पे मारेंगे, हम खुस के मारेंगे, हम खुस के मारेंगे, हम। कर सकती है। भारतीय सेना कहीं भी किसी भी वक्त प्रहार कर सकती है। अस्मिता की बात हो, जब राष्ट्र पर आघात हो, हम चुप नहीं बैठेंगे, हम दुश्मन पे मारेंगे, हम खुस के मारेंगे, हम खुस के मारेंगे। १९४७ की भारतीय सेना विकसित होकर आज पश्चिमी और उत्तरी सरहदों पर किसी भी तरह की टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड लड़ाई लड़ने में सक्षम है। भारतीय सेना का अपनी क्षमताओं को बढ़ाने के लिए हर दिन नई से नई तकनीक आत्मसात कर रही है, लेकिन ये गंतव्य नहीं है। आधुनिकीकरण, सशस्त्रीकरण और आत्मनिर्भरता की यात्रा अभी जारी है।
Your exit will be controlled while you remain seated. Due to COVID protocol, there is no central team. दुश्मन को हो ना कोई भरम, हर रंग में हर जंग में जौहर के नए नए ढंग में जीतेंगे हम, जीतेंगे हम इस मिट्टी की हमको कसम। Has a rich and glorious past that dates back to ancient times. It has now evolved to be a modern world-class organization. Today's parade gave us a small glimpse into the world of valor and sheer dint of courage of the Indian soldier. Ek baar fir Sena Divas ki dheron shubhkamnaye. Jai Hind.